दोस्तों, जब हम छींकते हैं तो शरीर में प्रवेश करने वाले बैक्टीरिया या हानिकारक कण 160 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से बाहर आ जाते हैं। अगर हम छींक को रोकते हैं तो यह दबाव शरीर के अन्य अंगों की ओर चला जाता है, जिसके कारण कान के पर्दे फट सकते हैं, आपको सुनाई देना बंद हो सकता है। छींक रोकने की वजह से आंखें भी खराब हो सकती हैं। इसके अलावा गर्दन में भी मोच आ सकती है और दिल का दौरा आने से हमारी जान भी जा सकती है। तो यदि आपको छींकने में शर्म महसूस होती है तो अपनी नाक पर रुमाल रख लें या अपने हाथ से भी नाक और मुंह को ढक सकते हैं। आप छींकने का तरीका भी बदल सकते हैं, जैसे बहुत धीमी आवाज में छींकें, लेकिन छींक को कभी ना रोकें।